में अजीब टाइप का साउंड है। न्यू बाइक है, ज़्यादा दिन का नहीं है, लेकिन देख सकते हैं कितना किलोमीटर है। आपका 24,105 चला है से भैया। बैटरी मंगल से आया है, मैकपुर से। तो चलिए इनका बनाते हैं, पूरा कि कैसा बनाएंगे कैसा नहीं, तो सब देखते हैं बनाने के बाद, उसके बाद खुदे बताएंगे। बने रहें। आपका स्वागत है। आज आया है स्प्लेंडर BS6 मॉडल है। देखिए इसमें कितना अजीब टाइप का साउंड है। टाइपिंग में अजीब टाइप का साउंड है। न्यू बाइक है, ज़्यादा दिन का नहीं है। कहाँ से भैया? बैटरी मंगल से आया है, मैकपुर से। तो चलिए इनका बनाते हैं, पूरा कि कैसा बनाएंगे कैसा नहीं, तो सब देखते हैं बनाने के बाद, उसके बाद खुदे बताएंगे। बने रहेंगे। हाँ अपना টাইমের মধ্যে মোবিল চেঞ্জ করে দেবে কি ঘর্ষণ হবে না, আর ঘর্ষণ হবে তো কি হবে, মানে পেলে হয়ে যাবে বেশি, তখন আওয়াজ হবে। ওখানে মোবিল থাকে, ওখানে মোবিল লাগে, ওটাই মোবিলটা আছে। दोस्तों इसका टाइपिंग बहुत ही इनलेट वाला ढीला है, ठीक है। तो इसको थोड़ा मिलाते हैं। ওই 2500-3000 গড়ি গেলে বদলে দিতে হবে নাকি? হ্যাঁ টাইমের মধ্যে এইসব গাড়ি এখন BS6 মডেলে অত পার্টস মজবুত দেই না। আমি হিরো গড়ালাম, আমার কত হয়েছে? 2600 হয়েছে। 2000 চালাও, সব থেকে বেস্ট থেকে 2000। জুম করে দিই। इसका एग्जॉस्ट टाइप मिलाने के बाद आप लोगों को शेयर करते हैं, बताते हैं। कस्टमर है बंगाल का, मेदिनीपुर ज़िला पड़ता है ना, क्या बंगाल का है, लेकिन भाई साहब बोल रहा है कि मेरा बाइक बढ़िया से बना दीजिएगा, बहुत दूर से आए हैं और आपका नाम सुन के ही आए हैं। ठीक है, तो लोग इधर फेरी हुई करता होगा, इसलिए कोई चर्चा हुआ होगा जो वहाँ गाड़ी बढ़िया बनाता है, तो इसीलिए मेरे पास आया है कहीं जगह के सुन के। तो चलिए चलते हैं, इसका बढ़िया से हमको बनाना है। बाइक के काम थोड़ा ही था, लेकिन मेरा काम देख के भाई साहब ने बोला कि और थोड़ा मेरा काम कर दीजिए, फिल्टर भी बदल दीजिएगा और चैन का लुब्रिकेंट भी कर दीजिएगा। आप अच्छा सर्विस दे रहे हैं, तो उसी का कहना था। तो चलिए इसको बढ़िया से ही बनाते हैं, उसके बाद फीडबैक भी मिलेगा। लास्ट तक वीडियो में देखते रहें। टाइप फिट का दोनों साइड का ढक्कन टाइट करते हैं और डायमेंशन का भी साइड वाला ढक्कन टाइट कर लेंगे। इस सब BS6 का बाइक में काफ़ी तो आपका टाइप फिट का एडजस्टर कुछ दिन में कराना ही पड़ता है। कितना आदमी संतुष्ट है कि BS6 बाइक लेके कमेंट में थोड़ा बताइएगा, जो BS6 बाइक कैसा है और कैसा आगे तौर में चलेगा। इसमें खर्चा भी ज़्यादा ही आता है हर चीज़ का। पहले से कंपनी क्या जो चाह रहा है, इंजीनियर सब मारते हैं, बढ़िया सोच रहा है जो करेंगे, लेकिन और उल्टा करते हैं। मैग्नेट का एलेंकिन बोल्ट इसको भी कसते हैं बढ़िया से नट को, इसको कस दिए। बाइक को करते हैं स्टार्ट। अब कैसा साउंड आता है सुनिए। साउंड अपना ভালো হয়ে গেল, টিকটিক हटे गए। ठीक है दोस्तों, इस तरह टेक्निकल वीडियो मिलता रहेगा। आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक में देख रहे हैं तो फॉलो कर दीजिएगा।
अच्छा से आ रहा है, सुन सकते हैं, देख तो नहीं पाएंगे, सुन पाएंगे। इधर सिलेंसर भी फिल्टर कितना गीला हो गया है, इसका इंजन ऑयल इधर से निकल रहा है। और तो पर भी कस्टमर बोल रहा है कि फिल्टर यही वाला रहेगा, इतना मोटा हो गया है, पूरा जाम है फिल्टर। कस्टमर अगर ध्यान नहीं देगा तो कौन देगा। मिस्त्री बोलेगा, मैकेनिक बोल देगा, लेकिन कस्टमर अगर नहीं लगाए तो उस गाड़ी तो उसका है ना, तो प्रॉब्लम उसी का। इसका फिल्टर नया लगा रहे हैं, पुराना फिल्टर पूरा जाम हो गया था, ठीक है, तो इसको न्यू फिल्टर इंस्टॉल किए। तो चलिए चलते हैं लगा। इसको राइडिंग लेके देख रहे हैं दोस्तों कैसा चल रहा है। अब खुद कस्टमर को चलाने देते हैं, क्या बोलते हैं, देखते हैं। कैसा लग रहा है दादा? ठीक है कैसा लग रहा है चलाने? ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। कहाँ से आए हैं भैया? हम मिदनापुर जिला से। और कभी आने का मन करेगा कि नहीं? आने का तो जरूर है भाई, गाड़ी है तो ठीक है। हाँ आइए जरूर, रामू गैरेज है।